सुतरा 6 सुतरा 5 सुतरा अद्धी राजेश है जी दे छोड़ो ने तो कोल फिर नट के साथ ला दो ओ रार पार लाना थोड़ा खुला करे क्योंकि साइज रार पार थोड़ा ऑटो भी होगा ना तो पार चढ़ जाए हो जाएगी यानी 8 तो करना पड़ेगा थोड़ा नट बराबर सी ना ये शाफट है नहीं जड़ी शाफट अगा गई शाफट किधर गई है अगा गई या फिर जिसे कसे आप भी लग लगा जाएगा नहीं ये ठीक है नट ऐसे ही है जे इतने ही आना ना जे टाइट होना ना हाँ, नट नट लूज है ना हाँ नट टाइट होएगा तो फिर ना ना पूरी भी आगे जाएगा ना फिर वीर भी व्हील तो नहीं आगे चलिया व्हील क्यों जासी व्हील नहीं चलिया हाँ ये 200 पीछा है हाँ जिन्ना पीछा है पकड़ना नहीं फिर ना ये टाइट करना बस आज थी पकड़ लो बस बनाओ वीडियो और हम बना सारा बना और पर केड़ा से सादे वो बनाए नट टाइट करना है इधर भी बनाओ वीडियो थोड़ी दूरों होगा बना दो ना तो सारी चीज़ें बचा देंगे ये बात है ऐसा और लो किशन फिर बस ही कर लो चलो जी बन गई जी
ਸਰਾਫ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿਓ। ਨਾ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਇੰਜਨ ਨੇ, ਅੱਛਾ ਇਹ ਇੰਜਨ ਨੇ ਹਾਂ ਦੋਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਨੂੰ ਹੈ ਆਈ ਕਹਿ ਦਿਓ ਠੀਕ ਹੈ। ਨਾਲ ਦੇ ਜੀ। ਸਰਾਫ ਵਿਚਕਾਰ ਲਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ होता है।